कितना लग रहा है ना? 2-3 घंटे तो लग बट साहब क्या हाल है? क्लच बिल्कुल हार्ड हो गया हूं। हां नहीं हार्ड की क्लच तो फ्री है। हां हम क्लच तो बहुत काम के कोई नहीं करने वाले नहीं फ्री की पत्ती नहीं बेचते एक मिनट है वो बिना डाइटिंग तो राब्ता करना है नंबर बैठ जो तो मदद देना ही करना खोल या नहीं हां बड़े बात हो तो करना कोई नहीं मैं समझ लगा माता रो दे मैं चला जाती छोड़ो पर रू समझ ही आनी भाई जड़ी तड़े जिस गड्डी पाई तो पार तरोड़े ना गड्डी ए बारी ते घेर चलना बेटी आता रसा पाव गिने नते करके तो बंद छटे ना है ना क्या कला होने नहीं थला बनना नहीं इन्हें नाप के रखना कल बारी झलने पहुंचने की चंगा जाए वो तो रसा तीने चले सी हां रे सभी चले सी और कितनी खासी बैठ थी ना वैसे तो थोड़ी यहाँ से चला होता जी जा कटे चलो एक मिनट खलो मैं चल आमर दे मठा मठा आमर दे ए आगे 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 तक टेक दे आमर दे
चलनी है समझो क्यों ना हाँ कितने का डाक प्लेट वाला गड्डी तो सुनहरी चाण खराब हो गई इसलिए आज सोना था वंड का कड़ गई थी तुम्हें रवि कहा तो बेतान तो फंड निकल आवा ना जी मैं जगह ज़्यादा उसका माल चढ़ गया तो डायरेक्ट पैन है ना लट्ठा होता है लठ होगी पतली हो लठ है माल चढ़ के फिर रगड़ी ने ना मारे ना पीछे रख के मारी यार अगे ना देखिए मशीन ना तोड़ था साढ़े मारी नहीं निकली यार साढ़े दुकान ना काट रहा
कीड़ी आई है आपको कौन कहना काम है यार का काम नहीं है बड़ा मुझे लगना है टाइम ना तो 3 बजे रेडी था 3 बजे लगा वो करने कुछ भी नहीं आने पर कट है हाँ कट हो पट्टी मंजूर अरे गोटका दे यार बारी थले हाँ बारी होते साठ आ गया उसका थले दे कितना पे आ गेर थले दे फोन आया भाई मैं आ लिया देखिए काम है एयर लॉक उतना है दिखाने ना तो कोई है हां
ਆਵਾਂਗੇ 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 ਆਵਾਂਗੇ